अच्छा क्लास में से कोई देखो आई देखो चल रहा है देखो ये देखो इसके कुछ कलर का इसके कलर का मैच होना चाहिए। अरे वो मैं जीत वहाँ पे इसके कलर का मैच हो गया देखे ऐसे पिक पिक चाचा से बताएगा हम तो चाचा चटनिया कटर चुरा ले ये कौन पेंसिल है ये गलती पे पता है हाँ इसको प्रिंसेस पेंसिल कहते हैं। चलो जी उसका ऑर्डर डिक्टेशन वर्ड्स लिखना और ले लो ताकि ना एक पेज का डिक्टेशन वर्ड बोलेगा तो अपनी राइटिंग कॉपी के पीछे कर लेंगे। ये लो तुम्हारी कॉपी फिर उसको पेंसिल दे दो तो मेरे पास नहीं वरना एरिया मेरा वेट करूँ किया 1 रुपया और नहीं कर दिन के चलो चलो जी पीहू चलो जी ला पकड़ दे